हेलो दोस्तों, वेलकम टू मेडएक्सप। आज हम बात करेंगे ZX कफ सिरप के बारे में, जो कि एक पॉपुलर मेडिकेशन है। कफ और रेस्पिरेटरी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे इसके बेनिफिट्स, साइड इफ़ेक्ट, यूजेस और कुछ इम्पोर्टेंट प्रिकॉशंस। तो चलिए शुरू करते हैं। ZX सिरप जिसको मैन्युफैक्चर किया है डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज लिमिटेड ने, जिसमें 2 केमिकल कंपाउंड्स हैं। पहला है डेक्स्ट्रोमिथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड जो 10 mg है, और दूसरा है क्लोरोफेनामाइन मेलेट जो 2 mg है, जिसकी MRP 158 रुपीज़ है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। ZX सिरप एक कॉम्बिनेशन मेडिकेशन है जो ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले जानते हैं कि कफ क्या है। कफ एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो कोल्ड या फ्लू की वजह से सांस के रास्ते में होने वाले म्यूकस, इरिटेशन या एलर्जी को रिमूव करने के लिए होती है, और इसके लिए ब्रेन में कफ सेंटर रेस्पॉन्सिबल होता है। कफ सेंटर हमारी मसल को रिफ्लेक्स एक्शन के लिए सिग्नल भेजता है, जिससे रिफ्लेक्स एक्शन प्रोड्यूस होता है, जिसे खांसी या कफ कहते हैं। ये हमारे सांस के रास्ते को क्लियर करने का प्रोसीजर है। बेनिफिट्स: ZX सिरप नज़ले खांसी की वजह से नाक बहना, आँखों में पानी आना, छींकें आना या गले में टिकलिंग सेंसेशन जैसे सिम्टम्स के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिकेशन है। अब जानते हैं इसके मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन को। ZX सिरप 2 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, जिसमें डेक्स्ट्रोमिथार्फेन एक कफ सप्रेसेंट है। ये उन नर्व सिग्नल्स को ब्लॉक कर देता है जो ब्रेन में कफ सेंटर से मसल को कफ या रिफ्लेक्स एक्शन को प्रोड्यूस करने के लिए भेजे जाते हैं, और जब ब्रेन में सिग्नल ही मसल को नहीं मिल पाते तो कफ को मसल प्रोड्यूस नहीं कर पाती और खांसी में आराम आ जाता है। अब बात करते हैं क्लोरोफेनामाइन मेलेट की। ये एक एंटी हिस्टामाइन मेडिसिन है जो हिस्टामाइन को ब्लॉक कर देता है। हिस्टामाइन एक ऐसा सब्सटेंस है जो एलर्जी के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। इसे ब्लॉक करने से एलर्जी, स्नीजिंग, रनिंग नोज, वाटरी आइज़, इचिंग से राहत मिल जाती है। हाउ टू यूज़ ZX सिरप। ZX सिरप आमतौर पर एडल्ट्स के लिए 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार मेजरिंग कप से नाप कर लिया जाता है। इसको खाना खाने के बाद लेना है या खाना खाने से पहले, और ये कितनी क्वांटिटी में लेना है ये आपके डॉक्टर आपकी मेडिकल कंडीशन को देखकर डिसाइड करेंगे। साइड इफ़ेक्ट्स: कुछ लोगों को इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आ सकते हैं, जिसमें ड्राई माउथ, ड्राउजीनेस, ब्लर विज़न, कॉन्स्टिपेशन, डिजीनेस, रेस्टलेसनेस और एक्सीटेशन। अगर इनमें से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अब बात करते हैं प्रिकॉशंस की। अगर आपको इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट डिसीज़ या थायराइड प्रॉब्लम है तो ZX सिरप लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। लीवर और किडनी के पेशेंट्स इस मेडिसिन को शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। ड्रग इंट्रैक्शंस: अगर आप कोई दूसरी मेडिकेशन ले रहे हैं तो इसके बारे में अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करें, क्योंकि ZX सिरप दूसरी दवाओं के साथ इंटरेक्ट कर सकती है। इसमें कुछ मेडिसिन ये हैं। तो दोस्तों, ZX सिरप एक इफ़ेक्टिव मेडिकेशन है जो कफ और दूसरे रेस्पिरेटरी सिम्टम्स को रिलीफ देने में मदद करता है, लेकिन इसे इस्तेमाल करते वक्त कुछ प्रिकॉशंस का ध्यान रखना ज़रूरी है। उम्मीद है इस वीडियो से आपको ZX सिरप के बारे में ज़रूरी जानकारी मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और हमारे चैनल मेड एक्सप्लेन को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। Stay healthy. Take care.